हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानते हैं अस्ताकाइन डीएक्स साइरप के फायदे, नुकसान और सेवन करने की पूरी जानकारी। अब जानते हैं अस्ताकाइन डीएक्स साइरप के फायदे और उपयोग। अस्ताकाइन डीएक्स साइरप का उपयोग बंदना, खांसी, सूखी खांसी, सर्दी जुकाम, ब्रोंकाइटिस, नाक बहना, साइनसाइटिस इत्यादि प्रकार की समस्या होने पर अस्ताकाइन डीएक्स साइरप का उपयोग किया जाता है। अस्ताकाइन डीएक्स साइरप सूखी खांसी के लिए काफ़ी फायदेमंद है। अब जानते हैं अस्ताकाइन डीएक्स साइरप के कंपोजिशन के बारे में। तो इसमें क्लोरोफिरामाइन 2 mg है, डेक्सोमेथासोन 15 ग्राम है, फेनलेफ्रिन 5 mg है। अब जानते हैं अस्ताकाइन डीएक्स साइरप के सेवन विधि के बारे में। तो 3 से 5 साल के बच्चे को अस्ताकाइन डीएक्स साइरप को 2.5 ml आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। 5 साल से 12 साल के बच्चे को 5 ml यानी 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। 15 साल के ऊपर के लोगों को 5 ml 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं। यह सिरप को खाना खाने के पहले या खाना खाने के बाद ले सकते हैं। यह सिरप पूरी तरह से शुगर फ्री है। शुगर पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जानते हैं अस्ताकाइन डीएक्स साइरप के नुकसान के बारे में। तो अस्ताकाइन डीएक्स साइरप को अधिक मात्रा में सेवन करने से आपको इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे कि अपच होना, घबराहट, थकान महसूस होना, मुंह सूखना, धुंधली दृष्टि, उल्टी होना इत्यादि साइड इफेक्ट हो सकते हैं। ध्यान दें, गर्भवती महिला व छोटे बच्चे को और दूध पिलाने वाली माताओं को इस सिरप का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। अस्ताकाइन डीएक्स सिरप आपको कोई भी मेडिकल शॉप में या मार्केट में आराम से मिल जाएंगी। वैसे तो आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं इसकी एमआरपी के बारे में। तो एमआरपी 95 रुपीज़ की एमआरपी है और आपको 100 ml की बोतल मिलती है। फ्रेंड्स, ये है अस्ताकाइन डीएक्स सिरप की पूरी जानकारी। अगर आपको किसी प्रकार का सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है, धन्यवाद।